तोता और उसका बच्चा दूर से बर्स लेकर आते हैं और एक घर बनाते हैं। अब घर बनकर तैयार हो जाता है और तोता और उसका बच्चा मजे से केक खाते हैं। लेकिन अचानक से आसमान से एक जलपरी गिरती है। तोता जल्दी से जलपरी को उठाता है और लेकर जाता है, फिर जलपरी को पानी में छोड़ देता है। तोता और जलपरी खूब खेलते हैं। लेकिन एक दिन तोता नहीं होता तो एक लाल तोता आकर जलपरी को बाइक में बैठाकर ले जाता है। तोता और उसका बच्चा जब आते तो देखकर चौंक जाते हैं और दोनों रोने लगते हैं, क्योंकि जो नए आए हैं चैनल पे वो अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं